अगर आपके डबल डोर फ्रिज में अगर प्रॉब्लम आ रही है, खास करके नीचे वाले पोर्शन में अगर पानी आए, यहाँ से आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, इधर जरा क्लोज कीजिए ना कैमरे को, ये रहा पानी। अगर पानी अगर आए आपके फ्रिज के नीचे, खास करके फ्रिज के नीचे, तो आपने क्या करना है, सिंपल सा तरीका है, कुछ नहीं है। अगर इसमें अगर आपका ड्रेन ब्लॉक हो जाए, मान इसका ड्रेन जो है इस साइड फ्रीजर के नीचे, बिल्कुल फ्रीजर के नीचे ड्रेन होता है, अगर वो ब्लॉक हो जाए तो उसकी वजह से आपका पानी जो है, हीटर जो बर्फ को पिघलाता ही है, पिघलाने के बाद जो पानी है ओवरफ्लो करके आपका सीधा यहाँ पर आता है। ब्लॉक होने के बाद आपका सीधा नीचे आता है। और इसका कारण क्या है कि ये हीटर तो काम करता है, लेकिन वो पानी बनकर सारा पानी ओवरफ्लो होकर यहाँ पर आता है, और जो ड्रेन ब्लॉक होता है उसकी वजह से वो आपका पानी सारा यहाँ पर आएगा। इसका आपको मैं हल बताऊंगा। एक छोटी सी वायर लीजिएगा, जैसे कि ये स्टील वायर है, इस स्टील वायर से अपने नाली में ये जो फ्रिज के पीछे डालने के बाद जितना भी सारा वो निकल जाएगा, और आपके गर्म पानी साफ हो जाए, दोबारा ब्लॉकेज ना आए। उसके बाद आपने क्या करना है, एक नंबर ये कि आपने ये पुरानी चीजें खोल लेनी है, जो कि ये थर्मोस्टेट एंड सेंसर है, थर्मोस्टेट का सेंसर दोनों काम करते हैं एक साथ, और अपने ये चेंज कर देना है। ये मैं नहीं लाया हूँ, अभी मैं लगा हूँ फिट करने, आपको मैं आगे बताता हूँ कैसे फिट करना है। ये देखिए
आपने देख लिया कि मैंने क्या किया। सिंपल सा तरीका है, आपने यही करना है और कुछ नहीं करना है। बस लाइक कीजिए, मेरे वीडियो को शेयर कीजिए जितना हो सके। थैंक यू।